जापान की रानी के कंधे पर एक ईगल बैठा था। रूस की रानी के पास एक लेपर्ड था। दोनों मिलकर एक छोटे शेर के बच्चे का मजाक उड़ा रहे थे। तू कितना कमजोर है। दूर बैठा एक आदमी ये सब देख रहा था। वो शेर के बच्चे को ले आया, उसे रोज मांस खिलाया और जिम भिजवाने लगा। शेर का बच्चा रोज वर्कआउट करता रहा। धीरे धीरे वो ताकतवर और मस्कुलर हो गया। एक दिन उसने ईगल और लेपर्ड दोनों को हरा दिया। रानियों का घमंड टूट गया। लेकिन आखिर में शेर रोने लगा, क्योंकि किसी ने उसके एब्स देखकर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया।